अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, माय नेम इज़ माज एंड तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं आपको बताऊंगा कि कफ क्या होती है, इसकी टाइप्स क्या होती हैं, इसका क्योर क्या होता है, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है और इसकी प्रिवेंशन क्या होती हैं। इन सब चीज़ों से आगाह रहने के लिए आप मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक जुड़े हैं। सबसे पहले कफ, मैं आपको पहले तो बताता चलूँ कि खांसी क्या होती है। खांसी क्या होती है? खांसी एक कुदरती अमल है। खांसी एक कुदरती अमल है जो आपको आपके जिस्म का ऊपरी गले से लेकर नीचे तक, गले से लेकर नीचे फेफड़ों तक, लंग्स तक अगर कोई ब्लॉकेज आ जाती है, मतलब कि डस्ट वगैरह आ जाती है, तो अगर हम उसको अपनी एयरवेज से खारिज करें तो इसको हम खांसी कहते हैं, इसको हम कफ कहते हैं। कफ कफ बहुत ज़रूरी है। कफ होती है दो तरह की होती है कफ हमारे पास। एक होती है प्रोडक्टिव कफ, एक होती है नॉन प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ वो होती है कि जो खांसी बलगम के साथ होती है, उसको हम कहते हैं प्रोडक्टिव कफ। एक होती है नॉन प्रोडक्टिव कफ, वो होती है जो बलगम के बगैर खांसी होती है, उसको हम कहते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ। ये होती है कि दो तरह की हमारे पास कफ होती हैं। कफ जो है, कफ कफ जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एक ह्यूमन बीइंग के लिए। अच्छा, अब मैं आपको बताता चलूँ कि ये खांसी जो बेसिकली ये होती किस चीज़ से है, मतलब कि इसके कॉजेज़ क्या हैं। इसके कॉजेज़ हैं कि एक्सेस यूज़ ऑफ सिगरेट। कई लोग हैं वो सिगरेट यूज़ करते हैं, तो ये कफ की एक बुनियादी वजह है। एक होती है पॉलेंस वगैरह, मतलब कि कई लोगों को एलर्जी होती है परफ्यूम से, खुशबू से, तो ये भी एक कॉज होता है कफ का। ये ज़्यादातर होती है पेट टेंडर की वजह से। पेट टेंडर होता है कि वो मतलब कि जानवर जो होते हैं, जानवरों की खुश्की से ये भी एक खांसी होती है। जानवरों की खुश्की से ये भी एक कॉज है खांसी का। उसके बाद आगे चलते चलो तो ये होती है ACE इनहिबिटेड। ACE इनहिबिटर्स होती है, ये भी एक मेन वजह है, ये भी एक मेन वजह है खांसी की। अस्थमा, एस्थमा सबसे पहले तो मैं बताता चलूँ कि एस्थमा क्या होता है। एस्थमा ये होता है कि कई लोग होते हैं जिनको कि एलर्जी होती है, वो यूज़ करते हैं, इनहेलर यूज़ करते हैं, अस्थमा से लड़ते हैं, तो ये एक अस्थमा है। इसमें भी खांसी बहुत ज़्यादा होती है। अस्थमा बेसिकली एलर्जीज वगैरह से होती है, एलर्जी वगैरह से। उसके बाद आगे चलता चलूँ तो ये एक लंग डिजीजेस, लंग्स की डिजीज होती है, मतलब कि ब्रोंकाइटिस होता है, एम्फीसीमा होता है, नमोनिया होता है। एम्फीसीमा, नमोनिया, अस्थमा, लंग कैंसर होता है। लंग कैंसर जो है, सिगरेट का यूज़ जो है वो लंग कैंसर का कॉज बनता है, लंग कैंसर का कॉज बनता है। और ये लंग कैंसर में जो लंग कैंसर है बेसिकली वही एक लंग का डिजीज है, जिसकी वजह से क्या नाम है हमारा ये खांसी जो होती है कॉज करती है, कफ कॉज करती है। ये सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि लंग कैंसर को भी साथ ही मैं आगाह कर दूँ कि लंग कैंसर होता है लंग कैंसर। लंग कैंसर से होता है कि हमारे जो लंग्स के अंदर सेल जो हैं वो कॉन्टिन्यूसली डिवाइड करते हैं, ज़्यादा मिकदार में बढ़ते हैं, जिसकी वजह से क्या नाम है ट्यूमर्स बन जाते हैं। ट्यूमर्स बनने की वजह से, जब वो ट्यूमर्स बन जाते हैं, ट्यूमर बनने की वजह से सांस लेने में दुश्वारी आती है, इसलिए ये होता है लंग कैंसर। उसके आगे चलता चलूँ, इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। कंट्रोल इसको किया जा सकता है खांसी को कि ज़्यादा मिकदार में पानी पिए। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया कि पानी का कितनी ज़्यादा गर्मी में ज़रूरत है। ज़्यादा मिकदार में पानी पिएंगे तो हमारे ये जो एयरवेज है, एयरवेज में से कफ जो है वो कंट्रोल होगी। ये एक मेन कॉज है। पानी पिएंगे आप तो इरिटेशन और ड्राइनेस, गले की खुश्की, गले के अंदर जो ड्राइनेस हो जाती है ये उसको ख़त्म करेगा। वाटर, पानी का यूज़ करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। H2O को यूज़ करना बेहद ज़रूरी है आजकल की गर्मी में। उसके अलावा ये वाइट स्मोकिंग की वजह से भी हो सकती है, वाइट स्मोकिंग की वजह से। उसके बाद मैं आगे बताता चलूँगी इसकी कितने टाइप्स होती हैं,
टाइप्स इसकी बहुत सारी हैं, लेकिन इनमें से जो चंद है मैं उनके बारे में आपको बताता हूँ। एक होती है एक्यूट कफ, मतलब कि शदीद खांसी। उसके बाद होती है एक सब एक्यूट कफ। सब एक्यूट कफ वो होती है कि जो इन्फेक्शन के साथ होती है, जो 1 से 2 हफ्ते तक चलती है। उसके बाद एक होती है क्रोनिक कफ, एक होती है क्रोनिक कफ। ये भी बेहद ज़्यादा है कफ। ये रहती है क्रोनिक कफ, हमारे पास रहती है 8 हफ्तों तक। मुसलसल खांसी भी इसको कहते हैं कि मुसलसल खांसी। उसके बाद एक होती है रिफ्रैक्टरी कफ। रिफ्रैक्टरी कफ वो होती है कि मतलब कि हम कफ का इलाज कर रहे हैं, सिरप पी रहे हैं, लेकिन जो मर्जी आप मेडिसिन खा लें इसमें, लेकिन ये जो है जो सी मर्जी मेडिसिन आप यूज़ करें, रिफ्रैक्टरी कफ में ये असर नहीं करेगी, मतलब कि इसका इलाज कोई नहीं है। ये बेहद ज़्यादा खतरनाक खांसी की एक किस्म है। अब इसको हम कैसे इसको बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, मीन्स कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। इसके मैं ट्रीटमेंट की तरफ आता हूँ। इसका ट्रीटमेंट ये है कि अवॉइड, सबसे पहले तो हमें मार्केट से, मेडिकल स्टोर से कफ ड्रॉप्स मिल जाते हैं। कफ ड्रॉप्स यूज़ करेंगे तो हमारा ये कफ का जो है सिस्टम ये ख़त्म हो सकता है। उसके बाद हॉट मशरूबात मतलब कि हॉट जूसेस वगैरह पिए। उसके बाद मतलब कि आजकल के लोग हैं, छोटे बच्चों को भी मेडिसिन देते हैं, 6 साल से कम उम्र के बच्चों को। तो इस चीज़ पे मैं सख्त कहता हूँ कि 6 साल से नीचे के बच्चों को बिल्कुल भी कोई मेडिसिन ना दें, क्योंकि ये जो है उन बच्चों के लिए डेंजरस है। मेडिसिन 6 साल के बच्चों को, उनका इम्यून सिस्टम वीक होता है। तो उसके बाद मैं आगे आता हूँ, प्रिवेंशन की जानिब आता हूँ मैं। प्रिवेंशन इसकी होती है अवॉइड इरिटेशन, वॉश योर हैंड्स, अपने हाथों को धोएं। उसके बाद वैक्सीनेशन, मतलब ये वैक्सीनेशन होती है कफ की, एक खसूसी वैक्सीनेशन होती है, तो ये आप वैक्सीनेशन करवाएं। और साथ साथ कफ की होती है बहुत सारी वैक्सीनेशन होती हैं। वैक्सीनेशन में मतलब आ जाता है कोविड-19 की वैक्सीनेशन होती है, इन्फ्लुएंजा वायरस की वैक्सीनेशन होती है। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आप ये वैक्सीनेशन करवाएं। उसके बाद मैं आता चलता हूँ, कफ होती है म्यूकस से रिलेटेड होती है। एक होती है प्रोडक्टिव कफ और एक होती है नॉन प्रोडक्टिव कफ। तो इसके अंदर मैंने आपको सारी वजाहत कर दी है कफ की कि क्या होती है। उसके बाद आपने अपनी सेहत का ख्याल रखना है, सब ने, देखने वालों ने, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें और मेरी आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। थैंक यू।